अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? ठीक। और मेरे सब्सक्राइबर और मेरे व्यूवर्स को मैं सलाम करता हूँ रवाद हैदर का। और आज मेरे साथ मेरा मेरा म्यूज़िशियन सुहेल सैमी कि मेरा उस्ताद भी है, मेरा दोस्त भी है। और आज हमने छोटे से एक कोशिश करनी है। एक बड़ा प्यारा सा गाना है वीर ज़ारा फिल्म का, तो कोशिश करेंगे गाने सुनाने की। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा लगेगा और बड़ा मज़ा आएगा। चलते रहे चाहत के दिए तेरे लिए हम हैं जिए हर आंसू पिए तेरे लिए हम हैं जिए होठों को सिए दिल में मगर जलते रहे चाहत के दिए थैंक यू। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को, और मेरे वीडियोस को लाइक करना भी मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच।